हे गाइस, वेलकम बैक टू द न्यू वीडियो। और आज के इस वीडियो में हम लोग अनबॉक्स करने वाले हैं मेरा फर्स्ट मैकेनिकल कीबोर्ड, जो कि है कॉस्मिक बाइट की तरफ से आने वाला GK03। ये ब्लू स्विचेस के साथ आता है, फुल पर की RGB इसमें मिलता है। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है यार, पूरा देखते रहना वीडियो को। सो गाइस, मेरे पास आज रिसीव हुआ है अमेज़ॉन की तरफ से ये वाला कीबोर्ड। काफ़ी भारी है, ये एल्यूमिनियम का है, पूरा बिल्ड क्वालिटी इसका। तो आप बॉक्स देख लो एक बार, पीछे इसके कुछ फीचर्स लिखे गए हैं। सो गाइस, वीडियो काफ़ी डिले हुआ है, उसके लिए सॉरी पहले तो जल्दी से इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। डब्बा मैं खोल लेता हूँ और जैसे ही बॉक्स ओपन करते हैं यार, एज़ यूजुअल आपको सामने एक मैनुअल देखने को मिलता है। तो मेरे को नहीं लगता कोई इंटरेस्टेड होगा ये पढ़ने में। तो हमें एक रिस्ट रेस्ट भी मिल जाता है, इसको मैं अभी साइड में रख देता हूँ, बाद में ओपन करूँगा। पहले देखते हैं हमारा कीबोर्ड। तो वैसे फोम प्रोटेक्ट करके आ जाता है ये, ताकि डैमेज ना हो। शिपमेंट में एक्स्ट्रा बॉक्स नहीं मिलता है, सीधा यही बॉक्स मिलता है। तो इसको रिमूव कर देते हैं और बाहर निकालते हैं एक बार हमारा कीबोर्ड। और गाइस, ये काफ़ी हैवी कीबोर्ड है, एल्यूमिनियम बिल्ड क्वालिटी का कीबोर्ड है पूरा। ओके, तो मैंने इसका प्लग रिमूव कर लिया। अब इसका RGB चेक करते हैं। ओह माय गॉड, ये पूरा मस्त है भाई। तो वैसे इसमें काफ़ी सारे मोड्स मिल जाते हैं आपको, 13 इसमें कलर के मोड्स हैं। तो ये वाला एक टाइप ऑफ मोड है। फिर FN+ स्क्रॉल लॉक वाला बटन दबाओगे तो आप मोड्स में शिफ्ट कर सकते हो। और FN+ होम दबाने से आप कलर चेंज कर सकते हो उस वाले मोड का, अगर उस वाले मोड में कलर चेंज अलाउड है तो। अभी मैं FN+ होम दबाऊँगा, आप लोग देख लेना कलर जो है चेंज हो रहा है गाइस। तो बस ये एक ब्रीदिंग वाला मोड है जिसमें कलर साइकिल होता है। ये वाला काफ़ी अच्छा इफेक्ट देता है और मेरे को पर्सनली काफ़ी पसंद है। इससे स्पीड तेज़ हो जाती है एरो कीज़ से, और ब्राइटनेस कंट्रोल हो जाती है। वो आपको इसके ऊपर लिखा हुआ दिख जाएगा, साइन बना होगा। वैसे ये एक और मोड है, इसमें स्ट्रोब काइंड ऑफ इफेक्ट मिलता है, और ये भी एक इफेक्ट है। वैसे आप इसकी स्पीड कंट्रोल कर सकते हैं, कम्प्लीटली रोक सकते हैं आप इसको, या फिर इसका स्पीड 4 इसमें स्पीड मिल जाता है, तो आप स्पीड भी इसका कंट्रोल कर सकते हो। देखिए जा रहा है। तो बस ये भी एक मोड है, इसमें स्पीड मैंने काफ़ी तेज़ रखी है। अभी लाइट ऑफ कर देते हैं और जल्दी से इसके मोड्स का मज़ा लेते हैं थोड़ा सा। ये भी एक और मोड है यार, इसमें मैंने स्पीड आई थिंक 3 या 4 में होगी स्पीड, काफ़ी बहुत तेज़ चल रहा था। ये भी थोड़ा DJ टाइप ऑफ इफेक्ट देते हैं। ये 2 इफेक्ट्स यार काफ़ी कूल से लगते हैं ये वाले इफेक्ट्स। कलर भी चेंज कर सकते हो आप इस इफेक्ट्स में, और इसमें वापस भी आता है, ये एक और इफेक्ट है। ये वाला सिर्फ लाइन जलती है और फिर वापस आ जाता है, और ये स्टैटिक है। इसके बाद इसमें काफ़ी कलर्स आप लगा सकते हो, जो कलर्स अवेलेबल हैं, और इसमें और मोड्स हैं। आप जो क्लिक करोगे तो उसका नेक्स्ट कलर में चेंज होते रहेंगे कीज़ इसके। और ये गेमिंग मोड जिसमें दिया हुआ है, आप FN+ 1, 2, 3 से लेकर के 7 या 8 इसमें आपको गेमिंग मोड्स मिल जाते हैं। और FN+ डेल और FN+ एंड और FN+ पेज डाउन दबा करके आप खुद के मोड्स रिकॉर्ड करके उनको सेट कर सकते हो, लेकिन उसमें कोई इफेक्ट नहीं मिलेगा आपको। बट हाँ, वो कस्टम वाले मोड्स हैं, उनको भी आप सेट कर सकते हो। तो वैसे अब टाइम आ गया है मोन्टाज का, जो कि एक छोटा सा मैंने B-रोल्स लेकर बनाया था। तो वैसे एंजॉय करो मोन्टाज को। सो दैट्स इट गाइज, मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आपको ये कीबोर्ड कैसा लगा ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। सो गाइस, अगर आपको ये कीबोर्ड अच्छा लगा और आप इसको बाय करना चाहते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी अमेज़ॉन की, उससे परचेज़ कर लेना। और गाइस, अगर आपको इस कीबोर्ड के बारे में कुछ भी अच्छा लगा हो या कुछ भी बुरा लगा हो तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लेना यार, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम का लिंक मिल जाएगा। आपको कोई भी डाउट हो या कुछ पूछना हो तो इंस्टाग्राम पे DM कर देना, मैं कोशिश करूँगा रिप्लाई करने का। तो मोस्टली मैं रिप्लाई कर दूँगा, ठीक है। तो कुछ अच्छा लगा हो अगर आपको वीडियो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना दोस्तों के साथ में। और अगर आपको और ऐसी कूल इंटरेस्टिंग PC रिलेटेड गैजेट्स की या PC टेक वीडियोज़ देखनी है तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। और मैं मिलता हूँ आपसे एक और अगली वीडियो में। टिल देन, गुड बाय। ऐसे फेंक दियो। ऐसे थग लाइफ मोमेंट्स।